स्वागत है आपका शशि के किचन में। आइए आज हम बनाते हैं अदरक की बर्फी। ये अदरक की बर्फी सर्दी जुकाम खांसी के लिए बहुत फायदेमंद है। इसको हम इसका छिक्कल छील कर उतार लेते हैं पहले अच्छे से। ये देखिए इस तरीके इसका छिक्कल छील लेते हैं हम पहले। ये मैंने 250 ग्राम अदरक ली हुई है। ये देखिए अच्छे से इसको इस तरीके से छील लेते हैं। और छीलने के बाद इसको हम छोटे छोटे पीसेस काट लेते हैं। इसको छोटे पीसेस में काटने से ये ग्राइंडर में अच्छे से पीस जाएगा, नहीं तो बड़े बड़े पीसेस रहेंगे तो अच्छे से पीस नहीं पाएगा हमारा। अदरक की बर्फी बच्चों को भी सर्दी जुकाम में बहुत फायदेमंद होती है और बच्चे बड़े सभी लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसको ग्राइंडर जार में डाल के इस तरीके हम पीसते हैं। इसमें थोड़ा सा दूध डालकर इसको पीस लेंगे। ये देखिए ये हमारा अच्छे से महीन हो चुका है। अब हम कढ़ाई रखेंगे गैस में। इसमें डालेंगे हम 4 चम्मच घी। घी को हम अच्छे से गरम कर लेते हैं। और अब इसमें अपना अदरक का पेस्ट डालेंगे हम। अदरक का पेस्ट डालकर इस तरीके हम इसको चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे जलने ना पाए। हमने इसमें दूध का प्रयोग इसके लिए किया है ताकि अदरक की कड़वाहट अच्छे से निकल सके। और घी डालकर इस तरीके हम चलाते रहेंगे इसको अच्छे से। देखिए अब ये इतना थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें दूध डालेंगे। मैंने इसमें 1 लीटर दूध का प्रयोग किया है। 250 ग्राम अदरक में 1 लीटर दूध का प्रयोग किया है। आप इसमें चाहे तो खोए का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसमें आधा किलो अदरक 250 ग्राम अदरक में 250 ग्राम ही खोया डाल सकते हैं, लेकिन इसमें अदरक का खोए का प्रयोग नहीं किया, इसलिए इसको दूध में ही गाढ़ा करेंगे हम। और थोड़ा थोड़ा करके दूध इसमें डालते रहेंगे हम। दूध गाढ़ा करने में आपको 15 से 20 मिनट लगेगा। तो इस तरीके नीचे से अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे जलने ना पाए।
ये देखिए हमको चलाते हुए इसे 15 मिनट हो चुके हैं और ये हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 250 ग्राम चीनी। आप इसमें क्वांटिटी का खास ख्याल रखिएगा। 250 ग्राम अदरक में 250 ग्राम ही चीनी मैंने इसमें प्रयोग किया है। और खोया भी अगर आप डाल रहे हैं आप तो वो भी 250 ग्राम ही डालेंगे, तभी ये हमारी अच्छी बर्फी जम पाएगी। देखिए चीनी डालने के बाद इसमें देखिए चीनी की चाशनी बन गई है, इसलिए ये पतला हो गया है। अब हम इसको धीरे से चलाते हुए गाढ़ा करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। अदरक हमारी बहुत गर्म होती है, इसलिए इसका रोज डेली 1 या 2 पीस ही प्रयोग कर सकते हैं बर्फी का, ज़्यादा प्रयोग नहीं कर सकते हैं। इसको दवा के तरीके ही आपको यूज करना है, ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे तो नुकसान करेगा। ये देखिए हमारा बैटर गाढ़ा हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको लगातार फिर भी चलाते रहेंगे, नहीं तो कढ़ाई हमारी अभी गर्म है, ये नीचे जल जाएगा। अब एक प्लेट में मैंने पहले से घी लगा लिया है और घी लगाकर इस प्लेट में ही इसको फैला देंगे। ये देखिए तो इस तरीके रखकर ठंडा होने के लिए 15 से 20 मिनट के लिए रख देते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी जमकर तैयार है हमारी अदरक की बर्फी। ये देखिए इसके छोटे छोटे पीसेस ही काटेंगे ताकि ये ज़्यादा खाने पे नुकसान ना करे। और ये बच्चों को सर्दियों में खास करके इसका ख्याल रखें कि बच्चों को इसको खिलाएं ताकि बच्चों को सर्दी ना लगे। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी बनकर तैयार हुई है अदरक की बर्फी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आगे आप क्या वीडियो देखना चाहेंगे।